एक बिल्ली और उसकी बच्ची मार्केट से घर को जा रहे थे। वहीं एक पेड़ की आड़ से एक साइको किलर उन्हें देख रहा था। बिल्ली बा उसकी छोटी बच्ची घर पहुंचकर टेबल पर खाना खाते हैं। वहीं साइको किलर अपने हाथ में बैलून लेकर उसे बिल्ली के घर की तरफ बढ़ता है और उसे बिल्ली की बच्ची को दिखाता है और बच्ची घर से बाहर उस साइको किलर के पास आ जाती। ये सब उसकी माँ देख लेती है और वह डर जाती है। साइको किलर वहां से बच्ची को लेकर भाग जाता है और वह बिल्ली साइको किलर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागती है। साइको किलर बच्ची को कैद कर लेता है और वह खाना पकाने लगता है और बिल्ली रोती रह जाती है। एक दिन पुलिस बिल्ली और उसका बच्चा बाहर घूमने के लिए निकलते हैं और उसका बच्चा घूम रहा होता है। साइको की उस पर नजर पड़ जाती है और वह बच्चा उसको देख लेता है और डर के भागता है। वही बिल्ली की माँ उसको देख लेती है और वह चिल्ला चिल्ला कर मदद की गुहार करती है और वही पुलिस वाला आता है, उस साइको किलर से फाइट करता है और बच्चों को छुड़वा लेता है। साइको किलर को गिरफ्तार कर लेता है और उसे जेल में डाल देता है।